जिसे जाना होता है ना, वो चला ही जाता है। और फिर उस इंसान को किसी कसम या वादे की कोई परवाह तक नहीं होती। ये तो मुझे तब पता चला जब मेरे साथ ज़िंदगी भर साथ निभाने के वादे करने वाला शख्स मुझे छोड़कर चला गया। उसने मुझसे बहुत सारे वादे किए थे, लेकिन जब उसने मुझे छोड़ने का फ़ैसला लिया तो उसने मुझसे कहा कि वो अब मेरे साथ नहीं रह सकता, वो मेरे साथ नहीं रह पाएगा। फिर जब मैंने उसे उसके वादे याद दिलाए तो वो ये कहकर मुकर गया कि अब वो पुरानी कोई बात याद नहीं रखना चाहता। उसने मुझसे कहा कि वो बहुत आगे बढ़ चुका है, लेकिन उसने कभी मेरे बारे में एक बार भी नहीं सोचा। मैं आज भी उसी जगह पर खड़ी हूँ। मुझे समझ नहीं आ रहा है कि क्या करूँ। सवाल इतना सा है कि वो तो आगे बढ़ गया, लेकिन मेरा क्या? तब मुझे समझ आया कि ये कस्में वादे बेकार की बातें हैं। जिसे अपने प्यार के साथ रहना होता है ना, वो हर हाल में साथ रहता है। हर जिसे साथ छोड़कर जाना होता है, वो 1000 वादे करके भी छोड़कर चला जाता है।